बताओ कैसी लग रही है मेरे ऊपर? यार बहुत बुरी लग रही है यार। तो यही पैक कर दो, 5 है फिर इसका मतलब। भैया ये पसंद आ रही है, कितने की है? भैया ये 1500 रुपए की है। सही पैसे लगा लो यार। चलो 1300 रुपए दे देना लास्ट। और कोई गुंजाइश? नहीं भैया लास्ट है 1300 रुपए। ऐसे न मानने के हो तुम, रुक जाओ 1 मिनट जरा। हाँ हेलो, ये पुलिया पे जो रेड विंग है उस पे आना जरा। अरे इससे कम मैंने देने का हूँ मैं, तुम किसी को बुला लो चाहे। हाँ भैया आई पसंद क्या? हाँ भैया कैसे याद कर लिया आज? देखिए बाजी, ये जैकेट पसंद आई है, 1300 रुपए की दे रहे हैं, कमी ना कर रहे पैसे। ए कपड़े वाले भाड़ू, तेरी मर गया आंखों का पानी है? तेरे पड़ जा कीड़े प्लास्टिक वाले जो गले ना सड़े, बिल्कुल हराम खान लग। ये तुझे 1300 रुपए की दिखाई दे रही है। ला भैया दियो 500 रुपए जरा। लो बाजी, ले पकड़ भैया को 450 रुपए वापिस दे।